मस्तिष्क कैसा है, उसका वात पित्त एंड कफ कितना है उसकी बॉडी में, क्या पित्त प्रधान शरीर होता है तो मान के चलिए ऐसे लोगों को लगातार फ्रीक्वेंट सर्दी जुकाम आने वाले समय में बड़े बड़े मस्तिष्क के रोगों को जन्म देता है, जैसे कि कुर्सी पर बैठते हुए फडणवीस जी दिखाई दे रहे हैं। विदेशों से भारतीयों का अपने देश में वापिस आ दोस्तों, वंदे मातरम। आज भी बहुत सारे लोगों के ऐसे क्वेश्चंस हैं कि आखिर मेडिकल एस्ट्रोलॉजी वैदिक एस्ट्रोलॉजी से भिन्न क्यों है, आखिर उसमें अंतर क्या है, डिफरेंस क्या है दोनों में। इससे पहले भी मैं मेडिकल एस्ट्रोलॉजी के ऊपर कुछ लेक्चर्स कवर कर चुका हूं और एक वेबिनार भी दिया था मैंने। अगर वो वेबिनार देखना चाहते हो आप तो आपको वेबिनार सेक्शन में मिल जाएगा आपको, जो कि मेंबर्स के लिए अवेलेबल है। इसके बाद मैं मेंबर्स के लिए एक और भी वेबिनार अभी बहुत जल्द देने वाला हूं, जिसमें कि मेडिकल एस्ट्रोलॉजी के कुछ ऐसे राज जो आज तक छुपे हुए हैं, जो आज तक उजागर नहीं हुए हैं। तो पहले तो ये समझ लीजिए कि मेडिकल एस्ट्रोलॉजी भिन्न क्यों है। देखिए, मेडिकल एस्ट्रोलॉजी के बारे में जब बात होती है तो बेसिकली ज्योतिष बना ही रोगों का उपचार करने के लिए था। तो बेसिकली ज्योतिष मीन्स मेडिकल एस्ट्रोलॉजी। बाकी जितने भी डोमेन्स हैं ज्योतिष के, जैसे करियर, फाइनेंस, मैरिज, फॉरेन ट्रैवल, सेटलमेंट, लिटिगेशन, ये सारी चीज़ें एट्सेट्रा ये बाद में इंट्रोड्यूस हुई। तो पहले जो ज्योतिष था वो रोगों का ही उससे उपचार किया जाता था, और इसलिए नाम है मेडिकल एस्ट्रोलॉजी, चिकित्सा ज्योतिष। आज एक ऐसा मैं आप लोगों को एक ऐसा कॉन्सेप्ट बताने वाला हूं जो मेरे अपने एक्सपीरियंस में काफ़ी लंबे समय से मैं नोट कर रहा हूं, और ये चीज़ें आपको किसी ज्योतिष की किताबों में नहीं मिलेंगी। देखिए, ज्योतिष की किताबों में सिद्धांत होते हैं, थ्योरी होती है, उसे पढ़ते हैं आप। ये ज़रूरी नहीं कि वो हर एक चीज़ हर एक कुंडली पर अप्लाई की जा सके, और इसलिए अक्सर लोगों के क्वेश्चंस आते भी हैं कि भाई उन्होंने इतना अच्छा एस्ट्रोलॉजी सीखा, गोल्ड मेडलिस्ट भी बन गए, लेकिन जब कुंडली देखने जाते हैं तो प्रेडिक्शंस मैच होती क्यों नहीं है अक्सर। दिस इज़ कॉल्ड एक्सपीरियंस। जितना अभ्यास करेंगे, जितनी कुंडलियाँ देखेंगे, उतना ही आपका एक्सपीरियंस बढ़ता चला जाएगा। और सबसे बड़ी बात, जब तक आप जिस काम को करते हैं उस कार्य से आपको प्यार नहीं है तो मान के चलिए वो जो कृपा है ना, जो ब्लेसिंग्स है नेचर के द्वारा, वो कभी नहीं हो पाएंगी। तो अगर आप ज्योतिष के स्टूडेंट्स हैं, छात्र हैं, और प्यार नहीं है ज्योतिष से, वो शिद्दत नहीं है, तो वो ब्लेसिंग्स कभी नहीं मिल पाएंगे, बिकॉज आप कनेक्ट नहीं हो पाएंगे उन चीज़ों के साथ, रूट से जुड़ नहीं पाएंगे। क्योंकि कई बार ऑटोमेटिकली आपको आंसर अपने आप मिलना शुरू हो जाते हैं। तो आज हम शुरू करेंगे लगन कुंडली के ऊपर, और मैं मेरे अपने एक्सपीरियंसेस बताऊंगा। जैसे कई बार दोस्तों, अक्सर क्या होता है, कई बार नहीं, अक्सर ऐसे ही होता है, जब भी मैं कोई कुंडली देखता हूँ, जैसे अभी भी जैसे कोई कुंडली ओपन करूँगा तो विद इन ए सेकेंड कुंडली में सबसे पहले मेरी नज़र जाती है लगन के ऊपर। कुंडली चाहे किसी नेटिव के द्वारा किसी भी विषय के बारे में क्वेश्चंस क्यों ना पूछे गए हों, लेकिन सबसे पहले एक अच्छे एस्ट्रोलॉजर का ध्यान जाता है लगन के ऊपर, लग्नेश के ऊपर। लगन किन ग्रहों से प्रभावित हुआ है और लगन का बलाबल बाकी वर्गों में क्या है, ताकि उससे आप ये जान सकें कि एक व्यक्ति की प्रवृत्ति क्या है। लेकिन क्योंकि आज हम मेडिकल एस्ट्रोलॉजी के बारे में विश्लेषण कर रहे हैं, तो उस व्यक्ति का मस्तिष्क कैसा है, उसका वात पित्त एंड कफ कितना है उसकी बॉडी में, क्या वो वात प्रधान शरीर है उसका, वित्त पित्त प्रधान है या कफ प्रधान है। जिन्हें नहीं इसके बारे में मालूम, गूगल आउट कर लीजिए, बिकॉज एलोपैथिक साइंस, होम्योपैथिक, यूनानी, सब की सब इसी सिद्धांत के ऊपर बनी हुई हैं। तो वात पित्त कफ के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। तो आज हम कवर करेंगे, सिर्फ पित्त के ऊपर बात करेंगे।
देखिए, जब भी किसी व्यक्ति का पित्त प्रधान शरीर होता है तो मान के चलिए ऐसे लोगों को लगातार फ्रीक्वेंट सर्दी, जुकाम, कफ, कोल्ड होता चला जाता है। और ये वही लोग हैं जब भी कफ कोल्ड होता है या थोड़े से भी सिम्टम आते हैं, कोई ना कोई एलोपैथिक दवाई लेंगे, सप्रेस दबा देंगे उसको, जुकाम होने ही नहीं देंगे। और उसके बाद ये क्या करते हैं, विटामिन सी की टैबलेट्स लेना शुरू कर देंगे, क्योंकि डॉक्टर ने जो कहा है कि अगर ऐसा हो रहा है तो विटामिन सी लेना शुरू कीजिए। लेकिन इन लोगों के लिए मैं ये भी कहना चाहूँगा कि ये वही लोग हैं जो प्रोटीन इनटेक बहुत ज़्यादा करते हैं। इनके दिमाग में एक भ्रम होता है कि इनका वज़न उदाहरणतया 80 किलो है तो इन्हें हर दिन 80 ग्राम ही प्रोटीन लेना है। गिन गिन के खाना खा रहे हैं लोग आजकल की डेट में कि इतना हम प्रोटीन लेंगे, इतना पनीर खाएंगे, इतने चने खाएंगे, इतना स्प्राउट खाएंगे। फोकस सिर्फ खाने पर है। एक्सरसाइज रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कितनी कैलोरी बर्न हो रही है सोच नहीं पा रहे हैं। सिर्फ दिमाग में ये चल रहा है खाना खाना खाना। और यही वो लोग हैं जिनको ये परेशानियां भी हो रही हैं। और ये कौन से लोग हैं जो कई बार जिम वगैरह भी करते हैं, अच्छा खासा वर्कआउट करते हैं। इनके इंस्ट्रक्टर कई बार इन्हें कह देते हैं कि अचार नहीं खाना है। आई अंडरस्टैंड, कई लोग सोचते होंगे कि अचार खाने से कोई परेशानियां होती हैं। जी नहीं, नहीं होती हैं। पित्त शांत करता है, डिपेंड करता है कि आप खाते कितना है। देखिए दोस्तों, हर चीज़ दवा है और हर चीज़ जहर है। आप दाल, रोटी, सब्जी भी ज़्यादा खा लेंगे तो जहर की तरह काम करेगी। अगर आप कहीं किसी व्यक्ति को, मान लीजिए कोई ब्रेन का स्ट्रोक आ जाता है और उसी व्यक्ति को अगर आप ब्रांडी पुरानी 20-25 साल पुरानी 30 ml उसको मुंह में इमीडिएटली डाल देते हैं तो ब्रेन स्ट्रोक से बाहर निकाला जा सकता है। आप सोचिए, स्कॉच विस्की से भी ये कार्य किए जा सकते हैं पुरानी से पुरानी। तो कई बार विस्की, शराब, ये सारी चीज़ें भी जो कि दवाई के लिए बनी थी लेकिन एक्चुअल दवाई का काम करती हैं। लेकिन कई बार अच्छा खाना भी रोगग्रस्त कर देता है जातक को। तो यही सिलसिला शुरू हो रहा है पित्त का। और पित्त किससे बढ़ता है? कौन कौन से ग्रह हैं जो लगन को प्रभावित करते हैं? मंगल। मंगल के साथ अगर राहु आ जाए या शनि कहीं मंगल के प्रभाव में आ जाए या सूर्य के ऊपर भी कहीं मंगल का प्रभाव आ जाए तो डेफिनेटली जब भी मेलफिक पर प्लैनेट्स या सूर्य जैसा प्लैनेट अगर ऐसे नक्षत्र में चला जाए, लगन के ऊपर गर्म ग्रहों का प्रभाव आ जाए तो ऐसे लोगों को सर्दी, जुकाम, कफ, कोल्ड वर्ष में 6 ऋतुएं होती हैं तो 6 बार आना तय है। और कई बार 12 बार भी हो जाता है। और कुछ लोग ऐसे हैं जिनको 4 बार भी सर्दी जुकाम होता है। और यही सर्दी जुकाम आने वाले समय में बड़े बड़े मस्तिष्क के रोगों को जन्म देता है, जैसे कि टिनाइटस, कानों में ध्वनियाँ सुनाई देना। 6 तरह की ध्वनि होती हैं, हीजिंग नॉइज़, टन टन की आवाज़, घंटियों की आवाज़, एट्सेट्रा। आप गूगल आउट कर सकते हैं। इसके साथ साथ माइग्रेन, साइनस, कान में ब्लॉकेज, ईयर ड्रम्स का पुश हो जाना, धक्का लगना वहाँ पर, जिसकी वजह से कई बार साउंड अजीब सी सुनाई देती है। कई बार लगता है जातकों की शायद कान में कोई मैला भरा हुआ है, कचरा है, जो कि ऐसा होता नहीं है। ईयर ड्रम कई बार धक्का खा जाते हैं और वो तभी भी होता है जब कुछ लोग हैवी वेट लिफ्टिंग कर देते हैं। और ये वो लोग होते हैं जो सिर्फ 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 प्रोटीन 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 पे फोकस है। कभी ये सोचते नहीं है कि उसके साथ मिनरल भी लेने हैं, वाइटामिन्स भी लेने हैं, फाइबर्स भी लेने हैं। दोस्तों, यही तो समस्या हो गई। आज आप कितनी भी रील्स देख लीजिए, अक्सर मेरी मीडिया टीम बताती है, जहाँ पर भी जो भी वीडियो दिखाई देते हैं सिर्फ प्रोटीन की बात करते हैं लोग। तो मैं ये भी कहना चाहूँगा कि मेरे अपने एक्सपीरियंस से दोस्तों, इतना प्रोटीन नहीं चाहिए होता है। जो लोग 1 घंटा रोज़ वर्कआउट करते हैं जिम में, अगर कोई व्यक्ति 80 किलो का भी है, 20-25 ग्राम प्रोटीन एनफ है। मत ये सोच के कीजिए कि आपको इतना ये सब मील्स लेने हैं, पाउडर फॉर्म में लेने हैं या नॉन वेज खाना है। ऐसा कुछ भी नहीं है। जो घर में दाल रोटी बन रही है अच्छे खासे तरीके से खुश होके खाइए। लेकिन कुछ चीज़ों को ऐड ऑन ज़रूर कीजिए, जिसमें कि आपका विटामिन सी नेचुरल तरीके से होना चाहिए। लेमन ज़रूर इंट्रोड्यूस कीजिए, फ्रूट्स ज़रूर इंट्रोड्यूस कीजिए, क्योंकि जब तक खट्टी चीज़ें छोटी थोड़ी बीच में खाते रहेंगे आप फिट रहेंगे। सर्दी जुकाम कफ कोल्ड होगा ही नहीं। सबसे बेहतरीन तरीका है, स्टमक को फिट रखिए, लीवर का कोई रोग मत होने दीजिए।
लीवर का रोग तभी होगा जब पित्त शरीर का बड़ा होगा। एप्पल इंट्रोड्यूस कीजिए। और अगर किसी मेडिकल एस्ट्रोलॉजर से आप अपनी कुंडली दिखाते हैं तो डेफिनेटली कोई भी मेडिकल एस्ट्रोलॉजर आपका लगन देख के बता देगा कि आपका पित्त प्रधान शरीर है या वायु प्रधान है तो मोटापाग्रस्त हो जाएंगे, और अगर आपका कफ प्रधान है तो आपको कफ से संबंधित रोग बार बार सताने शुरू हो जाएंगे। वो अभी कोई पूछेगा कि भाई जब पित्त प्रधान है तो कफ कैसे, क्योंकि पित्त अक्सर कफ को बढ़ा देता है। सो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, और इन टिप्स का एक मैसेज भी है इन टिप्स के थ्रू आप लोगों के लिए कि ये जो लोगों ने आजकल एक फोकस बना दिया है कि एक्सरसाइज बहुत कम, जिम में सिर्फ घूमते रहते हैं या एक्सरसाइज के नाम पे सिर्फ बातें होती हैं, लेकिन खाना बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है शरीर में। क्रिएटिनिन हाई, यूरिक एसिड का हाई होना, कोलेस्ट्रॉल ट्राइग्लिसराइड का हाई होना, बीपी हाई टेंडेंसी, यूरिया हाई टेंडेंसी, पीएच लेवल का बढ़ जाना, बहुत सारे प्रोफाइल बिगड़ जाते हैं, प्लेटलेट्स कई बार बहुत हाई चले जाते हैं। खाना कंट्रोल कीजिए, डाइट को थोड़ा सा कम कीजिए। जब डाइट कंट्रोल करेंगे आप इन रोगों से ग्रसित होंगे ही नहीं। और अगर सबसे बेहतरीन तरीका अपनाना है, सुबह 9-10 बजे 8 बजे जब भी ब्रेकफास्ट लेते हैं, शाम को अर्ली मील ले लीजिए। लंच आपका या डिनर समझ लीजिए 4-3-5 बजे किसी भी समय ले लीजिए। रात का खाना बंद कर दीजिए कुछ समय के लिए। ये तो एक नेचुरल टिप्स दे रहा हूँ मैं मेडिकल एस्ट्रोलॉजी में। रही बात आपकी अपनी कुंडली की, तो देखिए कुंडली में तरह तरह के रोग, टिनाइटिस को पहले ही प्रेडिक्ट किया जा सकता है, फोरकास्ट किया जा सकता है। माइग्रेन, साइनस, कान के रोग, शिजोफ्रेनिया, एपिलेप्सी एट्सेट्रा, बहुत सारे रोग हैं, ऑटिज्म, एडीएचडी, ओसीडी, ऐसे तरह तरह के रोग हैं जो कुंडली से जिन्हें प्रेडिक्ट किया जा सकता है। अगर इस तरह के कोई रोगों से कोई ग्रस्त हैं आप, किसी मेडिकल एस्ट्रोलॉजर से कुंडली दिखा लीजिए। आप ये चेक कर लीजिए कि आपका शरीर किस प्रकृति के प्रधान है, क्या वात पित्त कफ कौन सी क्वांटिटी ज़्यादा है। जो ज़्यादा है उसे कम करने के लिए आपका खान पान क्या होना चाहिए। अभी कम से कम ऐसा मत कीजिएगा कि मेरा वीडियो सुन के भी आपके दिमाग में वो खाना आना शुरू हो जाए कि अब और क्या खाया जाए। देखो दोस्तों, मैंने एक चीज़ देखी है, तजुर्बे में एक बता रहा हूँ मैंने उन लोगों को देखा है जो आराम से अपनी ज़िंदगी जी रहे हैं, बढ़िया से काम कर रहे हैं, शांति से घर में जो मिलता है बढ़िया से जो खाना बना होता है खाते हैं, कभी सोच के प्लानिंग से नहीं खाते, एंड दे आर फिट पीपल। कोई रोग है ही नहीं उनको। और सबसे ज़्यादा जो रोग उन लोगों के हैं जो सोच समझ के प्लानिंग करके बहुत सारा मील प्लान करते हैं, और उस चक्कर में कई बार डाइटिंग के चक्कर में ज़्यादा खाना खा लेते हैं। प्रोटीन इंटेक उनके बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, जितनी ज़रूरत नहीं है उससे ज़्यादा हो जाते हैं। जितना एक एथलीट को प्रोटीन चाहिए होता है उससे ज़्यादा ये लोग प्रोटीन ले लेते हैं। उसके बाद बीमारियों का सिलसिला, किडनी का डैमेज होना, क्रिएटिनिन का बहुत हाई लेवल पर चले जाना। तो ये कुछ टिप्स आप लोगों को मैंने दिए हैं आज कि थोड़ा सा लाइफ को एंजॉय कीजिए, नेचुरल तरीके से जीना शुरू कीजिए, खेलिए कूदिए, एक्सरसाइज कीजिए, और खाने पे थोड़ा सा कम फोकस रखिए, क्योंकि ज़्यादा खाएंगे तो डेफिनेटली रोगग्रस्त होंगे, कम खाएंगे तो कुछ बिगड़ नहीं जाएगा। हो सकता है थोड़ा बहुत 2-4 किलो मसल वेट कम हो जाए और उससे कोई हानि नहीं होती है शरीर में। आप लोगों के कोई क्वेश्चंस हो आप ज़रूर पूछ सकते हैं, और बहुत जल्द मैं आप लोगों को वेबिनार देने वाला हूं मेडिकल एस्ट्रोलॉजी के ऊपर सेकंड, जो अभी पेंडिंग है काफ़ी दिनों से। तो इंतज़ार कीजिए दोस्तों थोड़ा सा, और मुझे भी थोड़ा सा समय दीजिए, मैं देने जा रहा हूं जल्द ही। और बाकी आप लोगों के जो भी क्वेश्चंस हैं आप कमेंट कर सकते हैं। आज के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, धन्यवाद, जय हिंद, भारत माता की जय।